आप सब कैसे हैं? स्वागत है आपका हमारे वीडियो में। और हमारे चैनल का नाम है वीलॉग। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और अभी तक आपने हमारे वीडियोस ना देखी हो तो प्लीज़ उन्हें देखिए और लाइक बटन दबाएं, और उनमें से जानने की आप ट्राई करें। और आपको अगर ना पता चल रहा हो तो हमें कमेंट करिए, तो हम आपको बताएंगे कैसे करना है उसको। और हम आज सिखाने वाले हैं आपको कि कैसे हैक करते हैं एक मशहूर गेम जिसका नाम है सबवे सफ़र। वैसे आपको बहुत हार्ड लगती होगी कि सबवे सफ़र खेलना मुश्किल है, और तो फिर कैसे करें उसको। यहाँ पर हम लोगों ने सबवे सफ़र ऑलरेडी हम लोगों ने डाउनलोड करके रखी है, और ये हैक वर्जन नहीं है। हम आपको बता दें, ये हैक वर्जन नहीं है। हम इसका ट्रायल करके आपको बताएंगे अभी कि ये बिल्कुल ओरिजिनल गेम है। मैं भी मेरे फ्रेंड सोनू से कहना चाहूँगा कि परचेस करके दिखाए कॉइन्स, और तब आएगा उसके ऊपर कि आपको गूगल से ख़रीदने पड़ेंगे कॉइन्स, वो भी 65 रुपीज़ ऐसे सब रुपीज़ में ख़रीदने पड़ेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हैक वाली नहीं है। और अब हम चालू करने वाले हैं अपना हैकिंग प्रोसेस। इसके लिए आपको चाहिए एक ऐप, उसका नाम है लकी पैचर। तो वो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, और जैसा हम करते हैं वैसा आप करिए। To that moment where it all fell apart. So I try and drink my emotions till I can't feel my heart. And I don't understand how you slipped through my hands. And I do all I can to get you out of my head. So when I call you in the middle of the night and I'm choking on the woods 'cause I miss you, baby, don't tell me I'm out of time. I got so much of my love here to give you in the middle of the night. अभी आप देख सकते हैं वो इसके कहेंगे कि आप इसको अनइंस्टॉल मार के वापस इंस्टॉल मारिए। तो फिर अभी जो आपने अनइंस्टॉल मारी वो ओरिजिनल गेम थी, और ये जो अब अभी आप इंस्टॉल कर रहे हैं वो है ओरिजिनल जैसी, बट हैक गेम, फुल्ली हैक थ्रू लकी पैचर। इसको आप, ये ऐप आप गूगल प्ले में नहीं ले सकते इसको। इसके लिए आपको क्रोम में जाना पड़ेगा, और क्रोम में लिखना पड़ेगा डाउनलोड लकी पैचर लेटेस्ट वर्जन। तो अभी हम आपको दिखाएंगे कैसे हमने इसको हैक कर चुके हैं, और अभी हम आपको परचेस करके दिखाएंगे। उससे पहले इसका डेमो आएगा तो वो हम लोग को डेमो खेलना पड़ेगा। दोस्तों, ये बिल्कुल हैक गेम है, लेकिन ओरिजिनल है ये, और इसमें कोई चेंजेस नहीं है। आप खेल सकते हैं, बट ये फुली हैक है। मतलब आपको कोई भी अपने गैजेट्स अपडेट करना है, जैसे कि जंपिंग शूज़, रॉकेट, कुछ भी आप अपग्रेड कर सकते हैं इसके अंदर। और आप कॉइन ले सकते हैं इसके अंदर अनलिमिटेड, हावर बोर्ड ले सकते हैं आप अनलिमिटेड। सब कुछ फ्री होगा, आपको जो चाहिए वो मिलेगा इसके अंदर। इधर हम जानबूझ के भी आउट होना के, और अभी हम दिखाएंगे आपको परचेस करके कॉइन्स। आपको जितने भी कॉइन चाहिए इसके अंदर आप इतने ले सकते हैं। खाली यस दबाएं और थोड़ा टाइम दे इसे। थोड़ा वक्त लेगा वो, और कॉइन हो गए। आप देख सकते हैं कॉइन की अमाउंट बढ़ चुकी है। वैसे ही आप कीज़ ले सकते हैं अनलिमिटेड, आपको जितनी चाहिए उतनी। अब ये आपका गूगल अकाउंट से डिस्कनेक्ट हो चुका है, मतलब इसकी मदद से आपको अपना फ़ोन रूट नहीं करना पड़ेगा, और आपको बिना किसी आपके जीमेल अकाउंट को डैमेज या थेफ्ट पहुंचाए बिना ये गेम हैक हो चुकी है पूरी। और इसी के साथ हम वीडियो ख़त्म करने से पहले बोलना चाहेंगे, आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, और हम
और कमेंट लिखिए, और हम एट द एंड ऑफ दिस ईयर आप में से किसी एक को चुनेंगे और हम आपको एक गिफ्ट देंगे। अपना पोस्ट बॉक्स नंबर या फिर कुरियर जहाँ पर हम डाल सकते हैं वो नंबर दीजिए। हम जिसने सबसे ज़्यादा हम लोगों को कमेंट किया है उसे हम अपना एक गिफ्ट देंगे इन द एंड ऑफ दिस ईयर। थैंक यू। देखते रहिए हमारा चैनल, लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को, अपने फ्रेंड्स को बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। गुड बाय। Yo! Morning, singer!